हेलो गाइस, मैं आज आपको वह बताने वाला हूँ कि ट्रेनिंग मोड में चिकन कहाँ दिखने को मिलेगा। वो जो है उधर एक चिकन बैठा हुआ है, ये देखो। वहाँ पे बैठा हुआ एक चिकन, इसको कितना भी मारो ये मरेगा नहीं। अब हमें उस चिकन के पास जाने के लिए मैं जो करता हूँ वही कीजिए। और एक डेजर्ट वाला गिली सूट भी मिलेगा आपको, जो हम मिरामर में पहन सकते हैं। और मिरामर में हमें पेड्रॉक में मिलेगा। पहले इस कार को बस्ट करते हैं। इसको डालता हूँ मैं ऑटो मोड पर और इसको शूट करता हूँ। चलो हम चलते हैं चिकन के पास। आपको इस कंटेनर्स पे बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा, क्योंकि आप एक बार अगर गिर गए तो आपको एक और बार से नीचे से ट्रैवल करना पड़ेगा, कोई और रास्ता नहीं होगा। तो मैं जैसे कर रहा हूँ वैसे ही कीजिए। आपको उस चिकन के साथ साथ उधर एक गिली सूप भी मिलेगा। इधर आप थोड़ी भी नीचे ना गिरें और बहुत केयरफुल रहिए। आपको इधर थोड़े फ्रैग ग्रेनेड्स भी मिलेंगे जो अनलिमिटेड हैं। वो आपको मुझे एक और बार से ट्रैवल करना पड़ेगा, जो कि जहाँ से मैं आया था और इधर देखिए ये ऐसा होगा। मेरे साथ तो ये हर बार होता है जब भी मैं चिकन को देखने जाता हूँ। चलो साले, मैं जंप करने गया, एम वाला बटन दब गया। अब तो मैं करके ही रहूँगा आपको चिकन्स बताने के लिए। तो बस अब बहुत केयरफुली से जाना पड़ेगा। यहाँ से दिखेगा कोई आदमी, जैसे हम करते हैं। वो सब लोग गए, अब हम भी चलो। मैं तो इधर ही गिरा हुआ था लास्ट टाइम, मुझे इधर बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। इस कंटेनर पे चढ़ाना होगा और इधर एक फिर से बक्से आएंगे। ये रहा फ्रैग ग्रेनेड जो आपको अनलिमिटेडली मिलता है। ये एक और आएगा, ये आया। अब चलो चलते हैं, हम सुसाइड करने वाले हैं। चलो सुसाइड करें मगर कुछ तो नहीं होगा हमें। हम बहुत स्ट्रॉन्ग मैन है ट्रेनिंग में। ओह शिट, मैं गिरा, फिर से ट्रैवल करना पड़ेगा।
जो हम अक्सर डेजर्ट में पहनते हैं। और ये रहा हमारा चिकन, इसको हेडशॉट देते हैं, इसको कुछ नहीं होता। ये चिकन का क्या लॉजिक है मुझे अब तक नहीं पता चला। ये यूज़ किया जाता है फॉर्टनाइट। चिकन का तो बहुत ज़्यादा लॉजिक है, क्योंकि चिकन हम फॉर्टनाइट में भी देख पाएंगे, हम चिकन पबजी में भी देख सकते हैं, और भी बहुत सारे पबजी जैसे गेम में भी देख सकते हैं। वो मुझे देख नहीं पा रहा है, इसीलिए इसमें छोड़ दिया, पता नहीं। सो थैंक यू गाइस, आपने देखा होगा कि मैं चिकन कैसे लिया, और मुझे पता करना होगा कि ये लॉजिक क्या है। बाय।